कॉमेडीज दिखाने वाले हैं बंदरों की। बंदरों के कारनामे देखकर भी आप इतने हंसेंगे कि आप अपनी हंसियों को रोक नहीं पाएंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय। और अब आपकी कॉमेडी स्टार्ट होती है। तुम जियो फाइबर की तार चेक करने आओ कितनी मजबूत है। हट जाइयो। तुम सस्ते से तार चिपक गई छाती से। तुम जियो फाइबर की तार चेक करने आओ कितनी मजबूत है। हट जाइयो, प्रोटीन हक दूंगा मुंह। सही पट्टी बेटा, नीचे आ जाओ।